नाम बताइए आपका। सुरेश हेगड़े। कितनी उम्र हो गई? 35। जी बताइए। सर अभी देखो खांसी बहुत हो रही है। अभी अभी तो ये तो शुरू तो हो के अभी 2-3 दिन हो रहे हैं, लेकिन कल से कल से कुछ ज्यादा ही हो रही है। ऐसे कैसे खांसी शुरू हुई? अभी ठंडी है ना सर, अभी क्या बोल। अभी पिछले 3-4 दिन से तो ठंडी भी तो काफी बढ़ गई है, तो अच्छा, करते क्या हो आप? अब मैं तो सब्जी बेचता हूँ सर यहाँ पे अपनी मंडी में। खांसी जो है वो लगातार रहती है कि कैसा है? ये ये टाइम में शुरू हो जाता है। अभी अभी चलेगा जब तक लेट नहीं जाओ ना। सो अभी 11, 11:30, 12 बजे तक तो रास्ता रहूंगा। 12 बजे एक बार नींद लग गई तो फिर बीच में नहीं खुलता। फिर सुबह जैसे हम अलार्म लगा के उठते हैं तो खांसी उठा देती है, अपने अलार्म लगाने की जरूरत नहीं है। अच्छा, जब आप खांसते हो तो कुछ ठस्सा वस्सा कुछ निकलता है? अभी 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 ये शाम में जब खाता हूँ तो कुछ नहीं निकलता, लेकिन जब सुबह उठता हूँ तो वो सफेद सफेद सा जैसा निकलता है कुछ। सिर्फ सुबह? हाँ, सुबह ही निकलता है। अच्छा, खांसी के अलावा कुछ और तकलीफ है आपको भी? यार ऐसा लगता है कि गले में कुछ फंसा हुआ है, तो वो इतना इरिटेशन होता है ना कि वो ऐसी चलता है। और फिर गले में भी ऐसा जब खांसता हूँ ना तो गले में बहुत दर्द होता है। पूरा मुंह सूखा सूखा है सर साहब। और खाने का तो भी कुछ होता ही नहीं है, सब कड़वा कड़वा सा लगता है। पूरा टेस्ट टेस्ट ही नहीं है मुंह में, पूरा कड़वा कड़वा लगता है।